एक घने जंगल में एक विशाल हाथी रहता था। उसकी ताकत पर पूरे जंगल को भरोसा था, लेकिन उसके दिल में थोड़ा घमंड भी था। उसी जंगल में एक नन्ही सी चिड़िया रहती थी, जो आकार में छोटी थी पर समझ में बहुत बड़ी। एक दिन तेज आंधी आई, पेड़ गिरने लगे। हाथी ने सोचा, मैं सबसे ताकतवर हूं, मुझे कुछ नहीं होगा। लेकिन एक गिरे हुए पेड़ ने उसका रास्ता रोक दिया। वह चाहकर भी आगे नहीं बढ़ पाया। वहीं छोटी चिड़िया ने बाकी पक्षियों को बुलाया। सबने मिलकर सूखी टहनियां हटाईं, रास्ता साफ किया। हाथी को समझ आ गया, ताकत से बड़ी होती है समझ और एकता। उस दिन के बाद जंगल में कोई बड़ा छोटा नहीं रहा। सब एक दूसरे की इज्जत करने लगे।